शाहजहाँपुर में गवली समाज के युवाओं ने जिले में अच्छी बारिश की कामना के लिए पांडुखोरा में की पूजन अर्चन। शाहजहाँपुर जिला मुख्यालय के पांडुखोरा में गवली समाज के द्वारा शाहजहाँपुर के अति प्राचीन स्थल पांडुखोरा पहुंचकर प्रतिवर्ष पूजा अर्चन की जाती है ताकि जिले में अच्छी बारिश हो। इसी के चलते शाहजहाँपुर में गवली समाज के युवाओं ने 12 जुलाई को अध्यक्ष रुपेश गवली के नेतृत्व में पांडुखोरा पहुंचकर अपने हाथों से मिट्टी को आकृति देकर भगवान इंद्रदेव की प्रतिमा बनाई। उसके बाद चूरमा बनाकर भगवान इंद्रदेव की पूजा अर्चना की। इस परंपरा का निर्वहन गवली समाज सैकड़ों वर्षों से करता आ रहा है, क्योंकि शाहजहाँपुर शहर का गवली समाज संपूर्ण रूप से कृषि पर आधारित है और अच्छी बारिश से ही गवली समाज का पालन पोषण होता है। इसी के चलते सैकड़ों वर्षों पुरानी इस परंपरा का निर्वहन गवली समाज के युवाओं ने किया। इस मौके पर समाज के वरिष्ठ जन जगदीश गवली, प्रहलाद गवली, मोटू काका, गोपाल, बाबूलाल, पिंटू, योगेश, मनोज, सचिन, विष्णु, सूर्या, बंटी, गोविंद, पवन, रवि प्रकाश एवं गवली समाज के अध्यक्ष रुपेश गवली मौजूद थे। यह जानकारी गवली समाज के युवा पत्रकार धनराज गवली के द्वारा दी गई और बताया गया कि गवली समाज के द्वारा इस बार बेहतर वर्षा के लिए पूजा अर्चना की और अच्छी बारिश की मंगल कामनाएं की। शहजाद खान की रिपोर्ट। निकाल जेटा निकाल पहले अब अपने को एक दीपक चाहिए। अरे रुको जय हो जय हो जय हो। बोल देव महाराज की जय, बोल धर्मदेव की जय। तुझे मैं प्रणाम करूं।